बारिश की रात थी। सड़क किनारे एक छोटा सा कुत्ता भीग रहा था। ठंड से कांपते हुए वो लोगों को देखता रहा, पर कोई नहीं रुका। तभी एक बूढ़ी औरत आई। उसने अपने गीले दुपट्टे में कुत्ते को लपेट लिया। घर जाकर उसने उसे दूध पिलाया, गर्माहट दी। कुत्ते ने पहली बार किसी के प्यार को महसूस किया। धीरे धीरे दोनों की जिंदगी में रोशनी आने लगी। वो औरत अकेली थी और अब उसे एक साथी मिल गया था। कुत्ता भी अब मुस्कुराना सीख गया था। कभी आंसू की वजह दर्द था, अब वही आंसू अपनापन का था। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।